हेलो एवरीवन मु नीलाबाई पटेल पुणी थरी समस्त को यही यूवीएमएस टीचर यूट्यूब चैनल रे स्वागत जनाऊँगी। आमे माने पूर्व वीडियो गुड़िक तीनोटी भावेल साउंड विषय जानी सारी छूँ। तो आज आमे पढ़िबा साउंड ऑफ भावेल ओ है। आमर केतोटी भावेल्स अच्छी मन अच्छी तो कि भूली गल मन अच्छी ना कौन कौन अटे ए ई आई ओ यू है पांचटी भावेल्स है। तो आमे माने केतोटी भावेल्स साउंड विषय पढ़ी सारी छूँ ए ई एवं आई है। तो आज आमे पढ़िबा साउंड ऑफ भावेल ओ है। तो आज टॉपिक स्टार्ट करने पूर्व तुम मानक पई केतोटी एक्सरसाइज अच्छी है। तो चलो ताको प्रथम कंप्लीट करबा तापर आज टॉपिक को स्टार्ट करबा। ओके सो आर यू रेडी फॉर क्लास वर्क? ओके लेट अस स्टार्ट। तो देख पिले कौन कही फिल इन द ब्लैंक्स। तो मन पकाओ पूर्व वीडियो आम कौन पढ़ी क्यों भावेल साउंड विषय पढ़ी आई भावेल नहीं। तो सही आई भावेल को लेकिन आमको कौन करार अच्छी शून्य स्थान पूरण करार अच्छी है। तो सेमिति देख ये कौन अटे तुमको कही कौन अटे ये पिग नहीं पिग। तो पी रो फोनिक साउंड कौन अटे प डैश ग जी रो फोनिक साउंड ग। तो तुमको कही आई सहित जी मिसिले कौन हे कही इग। तो ये कौन अटे पिग अटे तो कौन हे पी आई जी पिग है। पी आई जी पिग पिग माने कौन ये देखिपारुछ घुषुरी नहीं। तापर देख पिग पर देख आई एन के इंक आई एन के इंक इंक माने ये कौन देखिपारुछ तो समस्ते व्यवहार करुच पेन व्यवहार करुच ना। तो सही पेन भितर जो इंक थाए स्याही ताकू इंक कहती है। आई एन के इंक इंक पर तापर देख जिप जेड आई पी जिप जेड आई पी जिप जिप माने कौन ये देखिपारुछ हाँ कि नहीं। तापर देख एम आई जी मिग एम आई जी मिग मिग माने कौन ये जान लो मिग है। तापर बी आई एन बिन बी आई एन बिन ये हूँ पी आई एन पिन है। पी आई एन पिन देख पी आई जी पिग आई एन के इंक जेड आई पी जिप एम आई जी मिग वी आई एन विन पी आई एन पिन है मन रहिबो। तापर देख नेक्स्ट नंबर तापर देख सेकेंड नंबर है कौन कही राइट मार्क फॉर राइमिंग वर्ड्स एंड रॉन्ग मार्क फॉर द रॉन्ग वन्स है। तो देख ये तले दुईटी वर्ड दिया कि नहीं। तो चलो राइमिंग वर्ड मन पकाओ राइमिंग वर्ड क्या कह जाए मुझे शिखाई ना पूर्व वीडियो रे जार प्रोनाउंसिएशन बा उच्चारण जो वर्ड गुड़िकर उच्चारण सामान होता है ताको कौन कह जाए राइमिंग वर्ड कह जाए नहीं। तो चलो देख एफ आई एल एल फिल वी आई एल एल विल फिल विल राइमिंग वर्ड अटंती कि नहीं दुई जन अटंती ना ये दुईटी राइमिंग वर्ड अटंती। तो कौन कर राइट मार्क ना रॉन्ग मार्क राइट नहीं फिल विल ये दुईटी हूँ राइमिंग वर्ड। तो ये कौन देल राइट चिन्ह देल है। तापर देख पी ई एन पेन सी ए टी कैट पेन कैट समान उच्चारण हो राइमिंग वर्ड अटे ये नहीं। तो कौन कर भूल मार्क है। तापर देख पी ई एस टी पेस्ट आर ई एस टी रेस्ट पेस्ट रेस्ट समान उच्चारण हो कि नहीं। तो राइमिंग वर्ड अटे ना नहीं अटे नहीं। तो कौन कर राइट चिन्ह ना भूल चिन्ह यस राइट। तापर देख बी ई एल एल बेल एच ई एन हैन बेल हैन हो समान उच्चारण हो राइमिंग वर्ड अटे नहीं। तो कौन कर क्रॉस मार्क है। तापर एल ई जी लेग पी ई जी पैग लेग पैग तो कौन कर चलो कह यस गुड राइट मार्क नहीं। तापर देखो नेक्स्ट नंबर
देख रीअरेंज द लेटर्स टू मेक वर्ड्स है एठी तले चित्र दिखाई एवं चित्र साइड्रे कौन दिखाई केतोटी लेटर्स माने अच्छी है अच्छी कि नहीं बहुत गुड़े लेटर्स माने अच्छी तो सही लेटर्स भीतर कौन कर तुम मैंने यही लेटर्स को आम कौन करवा सजाइकी लिखा एवं ये सजाइकी लिखले आम कौन पाइबा यही चित्रर नाम को पाइबा है तो ये चित्र को देखिपुछ कौन अटे कार चित्र अटे ये यस के फॉर काइट नहीं काइटर चित्र अटे तो जानिछ कि काइटर स्पेलिंग केमिति होता है कह चल जिते बेले आई भाव साउंड पढ़ी से कहुला मन पकाओ चल चलो मु गोटाए एग्जाम्पल दे दूँ है LITE लाइट सेमिति काइटर स्पेलिंग केमिति हम यस KITE काइट है KITE काइट ये कौन अटे काइट देख KITE काइट है तापर देख ये कौन अटे F फॉर फिश नहीं कौन अटे F फॉर फिश तो फिश स्पेलिंग केमिति होता है कह चलो FISH फिश है तापर देख ये कौन अटे पिग यहाँ तो समस्ते जानी थी नहीं पिग चलो कह स्पेलिंग कर PIG पिग PIG पिग है तापर ये कौन अटे चिन्ह पारुछ कौन अटे S फॉर शिप नहीं S फॉर शिप तो शिप स्पेलिंग केमिति होता है SHIP शिप है तो आउ थे पढ़ी दऊँ चलो KITE काइट KITE काइट FISH फिश PIG पिग SHIP शिप है जान लो तो चलो एबे आज आमे आमर आज टॉपिक को स्टार्ट करवा है तो आमर आज टॉपिक कौन अटे ये देखी पारुछ कौन अटे साउंड ऑफ वावेल ओ है तो ओ भावेल फोनिक साउंड कौन होता है औ है और ओ पर्यंत जानिछ ना तो आमर ओ रो फोनिक साउंड होची औ है केमिति जानिबो औ अटे बोली ओ फॉर कौन होता है ऑरेंज नहीं ओ फॉर ऑरेंज तो ओ रो फोनिक साउंड है औ है तो ओ सहित आम जीवे ओ सहित आम जीवे जी मिसई देबा जी फॉर गुड जी रो फोनिक साउंड होची ग तो जेते बेले ओ सहित जी मिसी जीवो कौन हो जीवो ऑग कौन हो जीवो ऑग है ओ जी ऑग सेमिति ओ सहित जदि टी मिसी गले टी रो फोनिक साउंड होची ट औ ट ओ टी ऑट ओ टी ऑट तापरे ओ सहित जदि पी मिसिले कौन हो ओ पी ऑप ओ पी ऑप है सेमिति ओ सहित जदि डी मिसिले ओ डी ऑड ओ डी ऑड है ऑग ऑट ऑप ऑड है तो सेमिति ओ जी सहित जदि ओ जी को लेकिन आम केतोटी वर्ड तैयारी करि परिबा देख ओ जी ऑग से तो सेमिति डी मिसी गले कौन हो डी ओ जी डॉग ऑग डॉग डी ओ जी डॉग FOG फॉग FOG फॉग आउ कौन कौन हो पारिबो LOG लॉग LOG लॉग HOG हॉग HOG हॉग JOG जॉग JOG जॉग तो देख पिली ओजी को लेकिन आम केतोटी वर्ड तैयारी करि परिला देख डॉग फॉग हॉग
लग हग जग है केतोटी है पांचोटी नहीं सेमिति ओटी को नहीं कि देख केतोटी वर्ड तैयारी हो पार ओटी पी मिसी गले पी ओ टी पट ओटी अट पी ओ टी पट पी ओ टी पट एन ओ टी नट एन ओ टी नट एल ओ टी लट एल ओ टी लट एच ओ टी हट एच ओ टी हट आर ओ टी रट आर ओ टी रट देख ओ टी अट जानी तो ओ टी सहित पी मिसी गले कौन होगा पट सेमिति ओ टी सहित जदि एन मिसी गले कौन होगा नट एन ओ टी नट तो सेमिति ओ टी सहित एल मिसी गले लट एल ओ टी लट तापर ओ टी सहित एच मिसी गले एच ओ टी हट ओ टी आर ओ टी सहित जदि पुणी थोड़ी आर मिसी गले कौन हो आर ओ टी रट पट नट लट हट रट तापर देख ओ पी अप ओ पी अप तो ओ पी सहित कौन कौन मिसी पार देख टी ओ पी टप टी ओ पी टप पी ओ पी पप पी ओ पी पप केमिति उच्चारण होची बुझीपार तो ओ पी अप अच्छी है तो अप सहित जदि पी मिसी गले कौन हो अप पी पी रे फोनिक साउंड होची प पी ओ पी पप है ओ पी अप पी सहित जदि ओ पी सहित जदि पी मिसिब पप है तापर देख एच ओ पी हप एच ओ पी हप एल ओ पी लव एल ओ पी लव एम ओ पी मॉप एम ओ पी मॉप तापर देख ओ डी कौन हम ओ डी ऑड है तो देख ओ डी सहित जी मिसी गले जी ओ डी गॉड जी ओ डी गॉड सी ओ डी कॉड सी ओ डी कॉड एन ओ डी नॉड एन ओ डी नॉड आर ओ डी रॉड आर ओ डी रॉड पी ओ डी पॉड पी ओ डी पॉड है तो देख आउ थे पढ़ा आम तुम मैंने मो साथी पढ़ है देख डी ओ जी डॉग डी ओ जी डॉग एफ ओ जी फॉग एफ ओ जी फॉग एल ओ जी लॉग एल ओ जी लॉग एच ओ जी हॉग एच ओ जी हॉग जे ओ जी जॉग जे ओ जी जॉग पी ओ टी पॉट पी ओ टी पॉट एन ओ टी नॉट एन ओ टी नॉट एल ओ टी लॉट एच ओ टी हॉट आर ओ टी रॉट ओ पी अप टी ओ पी टॉप पी ओ पी पॉप एच ओ पी हॉप एल ओ पी लॉप एल ओ पी लॉप एम ओ पी मॉप एम ओ पी मॉप जी ओ डी गॉड जी ओ डी गॉड सी ओ डी कॉड सी ओ डी कॉड एन ओ डी नॉड एन ओ डी नॉड आर ओ डी रॉड आर ओ डी रॉड पी ओ डी पॉड पी ओ डी पॉड तो जान पिले एमती निजे प्रोनाउंस कर हाँ कि नहीं तो चलो ये आम बुक रीडिंग करवा है देख ये कौन गोटे डग नाई तो ये आम पढ़ा तुम मैंने मो साथी रिपीट कर तो चलो डी ओ जी डग डी ओ जी डग एफ ओ जी फॉग
FOG fog, LOG log, LOG log, JOG jog, JOG jog, POT pot, POT pot, NOT not, NOT not, LOT lot, LOT lot, HOT hot, HOT hot, ROT rot, TOP top, POP pop, POP pop, HOP hop, HOP hop, LOP lop, LOP lop, MOP mop, MOP mop, OX ox, ox माने कौन देखुछ एटी कौनटे बलद नहीं बलद अटे ना गाई अटे बलद है तो OX ox माने कौन होची बलद बुझिला OX ox, BOX box, POX pox, POX pox, FOX fox, FOX fox, LOCK lock, LOCK lock, lock माने कौन देखुछ एटी कौनटे ताला नहीं LOCK lock, ROCK rock, ROCK rock, SOCK sock, SOCK sock, DOCK dock, DOCK dock, COCK cock, COCK cock, BOOK book, BOOK book, TOOK took, TOOK took, HOOK hook, HOOK hook, NOSE nose, nose देखो नोज रे चित्र देखो देखुछ नोज माने कौन अटे नाक हैला NOSE nose, DOSE dose, DOSE dose, POSE pose, ROSE rose, ROSE rose, MOON moon, MOON moon, BOON boon, COON coon, COON coon, NOON noon है तो पिला माने तुमे माने घरे एमिति बारंबार पढ़िबो है आशा करूछि तुमको वीडियो निश्चित भाव भल लगी धन्यवाद।